और इसी बीच छिंदवाड़ा से बड़ी खबर है, जहां श्रीचंद फार्मा के मालिक रंगनाथन पर इनाम घोषित किया गया। छिंदवाड़ा पुलिस ने घोषित किया 20,000 का इनाम। श्रीचंद फार्मा की कोल्ड ड्रिंक सिरप पीने से हुई बच्चों की मौत। एमपी में कोल्ड ड्रिंक से 20 बच्चों की हो चुकी है मौत। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं छिंदवाड़ा से, जहां श्रीचंद फार्मा के मालिक रंगनाथन पर इनाम घोषित किया गया है। पुलिस ने 20,000 का इनाम घोषित किया है। बताते चले कि श्रीचंद फार्मा की कोल्ड ड्रिंक सिरप पीने से बच्चों की मौत हुई है, तो वहीं एमपी में कोल्ड ड्रिंक से 20 बच्चों की हो चुकी है मौत, जिसके बाद लगातार कार्रवाई प्रदेश में देखने को मिल रही है। और फिलहाल अब ये बड़ी कार्रवाई, बड़ा फैसला लिया गया। श्रीचंद फार्मा के मालिक रंगनाथन पर इनाम घोषित किया गया है। 20,000 का इनाम घोषित किया गया है। ज्यादा जानकारी के साथ फोन लाइन पर सहयोगी आकाश द्विवेदी जुड़ चुके हैं। आकाश, अब श्रीचंद फार्मेसी के मालिक पर इनाम घोषित किया गया, एक बड़ा फैसला लिया गया। देखिए, छिंदवाड़ा पुलिस ने रंगनाथन पर 20,000 रुपए का इनाम घोषित किया है। इसके साथ ही उसके अलग अलग ठिकानों पर भी एसआईटी की जो टीम है वो पहुंची है। इसके साथ ही रंगनाथन की तलाश की जा रही है। दरअसल 23 बच्चों की जो मध्य प्रदेश में मौत हुई है, वो कोल्ड ड्रिंक सिरप बनाने वाली कंपनी को तमिलनाडु सरकार ने बुधवार को सील कर दिया था। और इसके बाद तमिलनाडु सरकार ने भी चेन्नई के बेस्ट कंपनी के खिलाफ केस दर्ज करने की बात कही थी। और अब मध्य प्रदेश सरकार ने, क्योंकि इसको लेकर विशेष जांच टीम एसआईटी भी बनाई थी, जो तमिलनाडु पहुंची। टीम ने कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस और कांचीपुरम स्थित प्लांट का दौरा कर यहां से तमाम सबूत जुटाए हैं। अधिकारियों ने जो जांच पड़ताल की है, उनके मुताबिक कंपनी का मालिक फिलहाल फैक्ट्री छोड़कर चला गया, जिसकी तलाश की जा रही है। तमिलनाडु सरकार ने जो बीते दिन जांच की थी, उसमें कोल्ड ड्रिंक सिरप में 48.6% जहरीला रसायन डायथिलीन ग्लाइकोल पाया गया। इसके बाद मध्य प्रदेश सरकार की जांच में भी सिरप कोल्ड ड्रिंक में 46.2% डायथिलीन ग्लाइकोल पाया गया, यानी कि डीईजी की पुष्टि हुई थी। और ये बेहद खतरनाक है, जिसके बाद मध्य प्रदेश में ये सिरप पूरी तरीके से बैन किया गया। और अब एसआईटी की टीम लगातार कार्रवाई की जा रही है और सूचना देने वाले को इनाम भी दिया जाएगा। इसके लिए 20,000 रुपए की घोषणा एसआईटी ने की है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आकाश तमाम जानकारी देने के लिए।